तो भाई आज ये अपनी कुछ लाइनअप है, मतलब KTM RC 390 स्प्लेंडर और ये भाई साहब निंजा 650 और ये अपनी पल्सर। तो अपने राइड में भाई सूरज भाई, ये एक नए भाई मतलब उनके साथ ही आए निंजा वाले भैया के साथ, अक्की भाई के साथ, और ये अपने सूरज भाई। तो भाई मैं अभी साउंड चेक कराने वाला हूँ निंजा 650 का आपको। आप बताना सबको कैसा लगा। मेरे को नहीं पता कि आवाज़ आ रही होगी नहीं आ रही, बट फिर मैं साउंड चेक करा रहा हूँ आपको, ठीक है। बहुत तगड़ी आवाज़ है भाई, बहुत तगड़ी। और